Hi, welcome to English. Akshay, as you know, I guarantee excellence. Yes, English guarantees excellence. बस थोड़ी देर के लिए यहाँ ठहरें और देखें कि आपने क्या सीखा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, प्रोनाउंसिएशन रूल से रिलेटेड ये वीडियो है। Why ANGEL has the j sound and ANGLE the g sound? क्यों एंजल को एंजल पढ़ते हैं और एंगल को एंगल? जानते हैं। ये रूल है जी के साउंड से रिलेटेड। अब ध्यान देंगे आप। हमने पिछले वीडियो में बताया है कि जी लेटर का साउंड कब ज होता है और कब ग होता है। इस बात को आप ध्यान से समझिए। जब जी लेटर के बाद ई आ जाए या आई आ जाए या वाई आ जाए तो जी का साउंड ज होता है, राइट? जी का साउंड ज होता है। ये मैंने ज साउंड को लिखा यहां पर, राइट? और जब जी लेटर के बाद ए आ जाए, ओ आ जाए या यू आ जाए तो जी लेटर का साउंड ग होता है। ये हमने ग लिखा। ध्यान रहे, स्लैश के अंदर लिखी हुई बात साउंड है, लेटर नहीं है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे GINGER, क्या पढ़ते हैं आप इसे? यस, जिंजर पढ़ते हैं इसे, राइट? ध्यान दीजिएगा, समझ में बातें आएंगी आपको। जी के बाद देखिए आई है तो जी लेटर का साउंड ज है, इसलिए ये हुआ जी। एन लगाकर जिन, और जी के बाद फिर से ई है तो जिंजर, राइट? कोई दूसरा वर्ड लिखते हैं। Now we have a word GYPSY. This is gypsy, not gypsy. ऐसा क्यों? क्योंकि जी के बाद आप देखिए वाई आया हुआ है तो जी का साउंड ज होगा, ना कि यहाँ पर ग होगा। दैट्स वाई इट इज़ जिप्सी। ओके, कुछ आप एक्सेप्शंस देखिए, बड़े मज़े के वर्ड्स हैं ये, जैसे GIRL, राइट? GIFT, GET। अब देखिए कि जी के बाद आई आया है, लेकिन इसे आप जर्ल नहीं पढ़ते, गर्ल पढ़ते हैं। गर्ल, यस, जी के बाद आई आया फिर भी जी का साउंड ज नहीं हुआ, ग हुआ। एक्सेप्शंस हैं, अगर रूल्स हैं तो एक्सेप्शंस भी हैं। जी के बाद आई, ये जिफ्ट नहीं है, गिफ्ट है। जी के बाद ई, ये जेट नहीं है, गेट है। ओके, अब आप डिसाइड करें कि आपके पास वर्ड ANGEL है तो जी के बाद लेटर ई आया है तो जी का साउंड ज होना चाहिए। यस, इसीलिए हम एंजल को एंजल पढ़ते हैं। दिस इज़ द रीज़न। और स्पेलिंग भी ध्यान रखेंगे, ANGEL है, एंजल। और यहीं पर आप एक वर्ड देख सकते हैं ध्यान से, दैट इज़ GEL। इट इज़ जेल, नॉट गेल, राइट? बढ़ते हैं जी के दूसरा साउंड ग की तरफ, ध्यान से समझिएगा। हम वर्ड्स ले लेते हैं, जैसे GARL,
P। तो जी के बाद देखिए ए लेटर आया है तो जी का साउंड ज नहीं होगा, यहाँ पर ग होगा। नाउ इट इज गैप, ये जैप नहीं है। ओके, जी के बाद ओ साउंड लेते हैं, सिंपल सा वर्ड है GOT, दिस इज गॉट, या फिर GOAT, दिस इज गोट। यस, यहाँ पर ये ज नहीं है बल्कि ग है, गोट। ओके, अब हम दूसरे वर्ड्स की तरफ बढ़ते हैं, जैसे एग्जाम्पल है GUTS, गट्स। ये जट्स नहीं है, राइट, गट्स। GUN, दैट इज गन। ओके, इट इज नॉट जन। तो जी के बाद अगर आपने ए यस, ओ एंड यू देखा तो आपने जी का साउंड ग कहा, लेकिन हम वर्ड अब लिखते हैं ANGLE, और इसे हम एंगल पढ़ते हैं। यस, एंगल क्यों पढ़ते हैं? जी के बाद तो ना तो ए है, ना तो ओ है, ना तो यू है, तब अब AOU कुछ भी नहीं, फिर क्यों ये ग हुआ? तो आप ऐड कीजिए एक चीज़, यहाँ ध्यान रखेंगे कि जी लेटर के बाद अगर AOU लेटर आए तो ग तो होगा ही, या इसके अलावा कोई दूसरा कॉन्सोनेंट आ जाए। ओके, एनी अनदर कॉन्सोनेंट अगर आता है तो जी लेटर का साउंड ग होगा। यहाँ देखें, एल एक अनदर कॉन्सोनेंट लेटर है AOU को छोड़कर, इसलिए ग यहाँ होगा। जी लेटर का साउंड यस ग होगा। नाउ दिस इज एंगल एंड नोटिस द स्पेलिंग ANGLE, yes. So that is all about this session. Thank you so much. Be with us. It's your home. You learn here better. Subscribe to Englisher. Share it with students.